अब दाल की चम्मच है तुम्हारे पास में और पास में अचार की बरनी रखी है, तो तुम दाल की चम्मच से अचार निकाल लोगे क्या? बोलते जाओ जरा जल्दी जल्दी। नहीं निकाल। अब देखो कितने समझदार लोग बैठे हैं। सब्जी की चम्मच पड़ी है उससे नहीं निकाल। क्यों नहीं निकालोगे? अरे महाराज अचार सड़ जाएगा, इल्ली पड़ जाएगी, उसमें कीड़े पड़ जाएंगे, इतने दिन तक फिर वो अच्छा नहीं रह सकता। इसलिए अचार की बरनी में साफ क्लीन एकदम साफ चम्मच डालेंगे और अचार की फाँक निकाल लेंगे तो अचार सड़ेगा नहीं। उसी तरह भक्ति तो हम करते हैं, बरनी भी हमारी अच्छी है, अचार भी है, पर काम क्रोध लोभ मोह इस सब्जी से भिड़ी हुई चम्मच अंदर घुसेड़ देते हैं तो वो अचार सड़ जाता है। फिर वो अचार की परिभाषा ही नहीं रहती, फिर वो अचार का कोई महत्व ही नहीं रहता। बस जितनी समझदारी अपने अचार डालने में है, अचार निकालने में है, उतनी समझदारी परमात्मा को पाने की है। काम में भिड़ी हुई भक्ति, क्रोध में भिड़ी हुई भक्ति, लोभ में भिड़ी हुई भक्ति, वासना में भिड़ी हुई भक्ति, ऐसी चम्मच जो दाल सब्जी में भिड़ी हो वो अचार नहीं निकालना चाहिए, सड़ जाता है। काम क्रोध लोभ वासना तृष्णा से भिड़े हुए अगर मन से हम भगवान का भजन कर रहे हैं तो वह भजन भगवान स्वीकार नहीं करता, बिगड़ जाता है, उसका कोई महत्व नहीं होता, तो बेकार, उसका कोई सार्थत्व रहा ही नहीं है। निर्मल मन सो मोहि पावा, मोहि छल छिद्र कपट ना। भगवान की जो कथा है, भगवान का जो भजन है, भगवान का जो कीर्तन है, भगवान का जो मंत्र जाप है, भगवान का जो स्मरण है वो साधारण है, अविरल भक्ति दे रहा है, अविरल भक्ति। कल कृष्ण हम जिग्नेश भाई जी के घर पे रुके हुए हैं, तो बाहर जब हम लोग यहाँ से कथा विराम देकर जब वहाँ पहुँचे तो वहाँ पर कुछ लोग खड़े हुए थे, उसमें से किसी एक ने प्रश्न दिया, महाराज जी अब गुजरात के लोग हैं, जरा प्रश्न भी बड़ा भारी ही करते हैं, तो प्रश्न जो दिया तो उन्होंने लिख कर दिया कि हनुमान चालीसा के अंतर्गत एक लाइन आती है, राम रसायन तुम्हारे पासा सदा रहो रघुपति के दासा। राम जी के पास में कौन सा रसायन, वो हनुमान जी के पास में कौन सा रसायन था, वो कौन सी जड़ी बूटी थी हनुमान जी के पास में, वो कौन सा रसायन था जिससे हनुमान जी राम जी के पास रहते थे। शिव महापुराण की कथा कहती है, हनुमान जी महाराज दिन भर प्रति घड़ी प्रति पल प्रति क्षण श्री हनुमान जी महाराज भगवान के भजन में डूबे रहते थे, कथा में डूबे रहते थे, कथा सुनते रहते थे, कथा सुनते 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 कानों में भी एक रसायन उत्पन्न हो जाता है, जिस रसायन से आप और हम भगवान की शरणागति में पहुंच जाते हैं। ये शिव महापुराण की कथा, ये भगवान की पावन कथा, ये किसी रसायन से कम नहीं है। राम रसायन तुम्हारे, और ये भगवान की कथा भजन कीर्तन स्मरण मंत्र जाप
जो आप भगवान शिव का भजन कर रहे हो, कीर्तन कर रहे हो आस्था चैनल पर, फेसबुक पर, यूट्यूब पर और कंजरी गांव में आकर आप कथा का तत्व ग्रहण कर रहे हो, ये रसायन है। अब ये रसायन, ये औषधि, ये रस तत्व, ये इतना प्रबल है कि इसका फल कैसा होता है ये तो कथा जब विराम हो जाएगी, आप अपने घर चले जाओगे, हम अपने घर चले जाएंगे, तब आपको ज्ञात होगा कि इस रसायन का एक आनंद सुख कैसा है, इस रसायन का एक आनंद कैसा है। वो रसायन कितना हमारे जीवन को सार्थक कर सकता है, वो रसायन की आनंदता बता सकता है। एक पत्र आया, ज्यादा पत्र तो हमने पढ़े नहीं है अभी यार। मेरा नाम हंसा मुकेश जी अग्रवाल, दाहोद गुजरात से हैं। कहीं बैठे हो तो हाथ हिलाइएगा। आप ही हैं? दोनों हाथ हिला दो एक बार। श्री शिवाय नमस्ते। गुरुजी मेरा नाम हंसा मुकेश जी अग्रवाल है, दाहोद गुजरात से आई हूँ। मेरी सास को कोरोना में ब्रेन स्ट्रोक हाफ पैरालिसिस हो गया। उनकी मुंह की आवाज पूरी चली गई। उनको नली से लिक्विड देते थे और डॉक्टरों ने मना कर दिया था और बोला था कि घर ले जाओ, सेवा करो। फिर हमने उनको घर पर लिया और सेवा में लग गए। बहुत बुरी हालत उनकी अभी तक भी हो गई थी। पर गुरुदेव आपकी कथा जब सुनी और कथा सुनने के बाद एक लोटा जल हम शिव जी को चढ़ाना प्रारंभ करें, बेलपत्री चढ़ाते, उनको ला कर देते, जल भी चढ़ा हुआ ला कर देते और बेलपत्री भी ला कर देते। आज हम कंजरी की कथा में बाबा को प्रणाम करने के लिए, धोख लगाने के लिए, प्रणाम करने के लिए आए हैं, क्योंकि बाबा ने उनको धीरे धीरे ठीक करना प्रारंभ कर दिया। उनकी तबीयत में इतना सुधार आ गया कि वो अपने हाथों से खाना प्रारंभ कर दिए, अब लिक्विड लेना बंद कर दिया और चलने भी थोड़ा लगे हैं। और जो उनकी आवाज पूरी की पूरी कोरोना से चली गई थी, कुछ भी नहीं बोल पाते थे, अब वो बोलना भी चालू कर दिए हैं। ये शिव कृपा है, ये शंकर की दान है। आराम है उनको। श्री शिवाय नमस्तुभ्यं। हर हर महादेव। ये शिव तत्व। एक पत्र और देखो। मैं गांव सांवली, जिला बड़ौदा से हूँ। मेरा नाम केसर प्रजापति है। कहीं बैठे हो तो हाथ हिलाइएगा। आप ही हैं? दोनों हाथ हिला दो ऐसा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यं। मेरा नाम केसर प्रजापति है। मेरे कमर में गठान हो गई थी। मेरा आधा शरीर बेकार हो गया था। डॉक्टर को दिखाना प्रारंभ करा। डॉक्टर ऑपरेशन का बोलना प्रारंभ कर दिए। शरीर ने काम करना बंद कर दिया। बहुत बुरी हालत हो गई गुरुदेव। पूरा परिवार अस्त व्यस्त होने लगा। तब किसी ने आपकी कथा आस्था चैनल पर आके उसका बताया। हमने कथा सुनना प्रारंभ करी और कुंडकेश्वर महादेव का नाम लेकर जल चढ़ाते, बेलपत्री चढ़ाते और वही कुंडकेश्वर का जल लेकर आते। गुरुदेव हम उसको सुबह से लेकर दोपहर तक पीते, थोड़ा बाबा की कृपा से बेलपत्र खाते। आज बाबा की कृपा से दूसरी बार जब हम जांच कराने के लिए गए तो हमारी गठान गल चुकी है और मेरा शरीर ठीक हो गया है। इसलिए मैं यहाँ प्रणाम करने के लिए आई। श्री शिवाय नमस्ते। आप ही को हो गई थी, अब ठीक है। अब बाबा की कृपा बनी। श्री शिवाय नमस्तुभ्यं। गठान पूरी गल गई है, इसलिए हम बाबा को सांवली से यहाँ पर प्रणाम करने के लिए आए हैं। गुरुजी एक लाइन इन्होंने बहुत अच्छी लिखी है। काशी के भोलेनाथ तेरी याद सताती है। गुरुदेव पंडाल में बैठकर कथा सुनने का क्या फल होता है, ये सुनने वाले को 3 महीने में मालूम पड़ जाता है। ये इसकी उदार करुणा महाराज
शिव कृपा। ये डमरू वैसे ही नहीं रखा, इसमें भी पत्र है। ठीक है, इसमें भी लिखा हुआ है, पढ़ेंगे इसको। ठीक है, नहीं तो तुम सोच रहे थे गुरु जी क्या पता मूंगी मूंगी बजा के कुछ मदारी का काम करने वाले हो। पत्राया लिखा हुआ है दोनों साइड। ठीक है, शंभो शरणे मांगो